मोलेन कसम खार बात केने कांचिलो मगिजा बात को बोला अब तू भात तात कुछ खाते नहीं कुछ परोसे नहीं तो कान वगैरह ना की बोल कानले में भात खाला नोनी मोर पेट भरा गेला नहीं ते कानेला तो करवा कानून में तुझा बोले भात नहीं खावा फिर तू बोले कभी कभी कुछ दे बोली आप हाँ खालो नाश्ता तो हाँ खानू ना की खालो रोटी खानो तू खाबो रे उन्हीं ये ला फिर बोले कान ले बोले कान है मनी हम यहाँ बेटी बार जाए गिनार मनी हम इधर घर जे दिन रोम नहीं खामेंगे क्या मैं कोई रही रे इधर घर अगर दाना खाई मैं तो हराम खाई इधर घर मुको तो अगर दाना अगर मन मुको चले तो समझ हराम चले फिर बोले तू कुछ फिर कुछ तू बोले कान ले कुछ कान से बोले तू कान भी नहीं बनना हेलो शिक्षा मारा रहो कान मत तू भात क्या नहीं खा जाते हैं अगर कान को तो आगे में छी ये छिले फांसी ले ले ये छिले मोरी हम फिर तू भात क्या नहीं खा भात वो कर रस्सी जरूरत नहीं से मोर कुछ जरूरत नहीं से मोर दो पट्टा हन से ना एक हम से फांसी ने मोरी हम फिर आगे फिर तू मोरिया हो तो मुझे रोज हम जिंदा बुझा तो तू भात क्या नहीं खा भात हाँ नहीं खाची मैं मर नहीं गई मैं नहीं खाई दुनिया तो मैं दुनिया जिंदा थी अभी मैं मरी नहीं काल से मैं नहीं खाई तो मैं मर नहीं गई समझ लो तो उड़ा तो मोगो पता है तो तू बस खावर आता वरना वो बस शरीर का हाँ हेलो हाँ बोल तू खाबो तार वरना रो बस शरीर का तू मोरदस्ती खा भात ला नहीं खाबो हाँ ला कुछ मोरदस्ती भात नहीं खाबो जबरदस्ती में भात नहीं खा सने तो फिर भात ला तो क्या नहीं खा सकते हैं नहीं हम मोरे जामी जा पूरा से पूरे मोरे जामु डर ला जा पूरे से पूरे मोरे जामु हेलो हेलो हाँ तू चाची दे मोरी है नहीं कानस ना हाँ आपकी जिंदगी कान तो रहो सुनो क्या ते कान लो ना लेकिन सुबह सुबह मैं ब्याह से रात भर कानी हूँ तुम्हें अपना दिल तक थामे तो मैं फोन कर लूँ मैं नहीं काना था ना याला मैं बैठे कान छी हुई थी तो मैं फोन कर लूँ तो तुम कानस ना तो आपकी जिंदगी भर कान तो रहो तो मुझे का गोता आते नहीं ना नो मुझे तो आ रहा काले काले एक टा मोरी जान तेल में से वहाँ को चिल आ